Assalamualaikum. I'm Nadine Askar, lecturer biology, HED Punjab. Today I'm going to discuss about circulatory system part 2, in which we basically focus on blood circulatory system mechanism, how blood circulate in our body, cardiac cycle, blood pressure, as well as heart sounds. So let's start one by one. First of all, we all know that circulatory system basically deals with blood movement, blood circulation in our body from heart to various part of the body and then back to heart. So इस ओवरऑल सर्कुलेशन में मूवमेंट में बेसिकली जो मेन एक्सचेंज है वो है ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड. बेसिकली ऑक्सीजन that comes from extracellular respiration or organismic respiration. As I have mentioned two types of respiration. So first one organismic and then second one is cellular. मीन्स वो रेस्पिरेशन जो सेल्स के बाहर होती है ऑर्गेनिज्म लेवल पे जिसमें कोई ऑर्गन्स लाइक लंग्स वगैरह इन्वॉल्व होते हैं गैसेज एक्सचेंज में, दैट इज ऑर्गेनिज्मिक रेस्पिरेशन और एक्स्ट्रा सेलुलर रेस्पिरेशन. एंड सेकेंड वन इज सेलुलर रेस्पिरेशन जिसमें सेल्स के अंदर जो है इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, जो नॉर्मली जिसमें हम बात करते हैं फूड डाइजेशन के बाद जो एंड प्रोडक्ट्स हैं उनकी आगे से फर्दर जो है वो ब्रेक डाउन होती है एटीपी. So then next one is basically the color of two gases. इस पूरे के पूरे सिस्टम में जो है नॉर्मली टू डिफरेंट गैसेस, रेड कलर जो है स्पेसिफिक है ऑक्सीजन के लिए एंड ब्लू कलर इज स्पेसिफिक फॉर कार्बन डाइऑक्साइड. एंड देन इफ वी कंसीडर मूवमेंट एंड फ्लो ऑफ ब्लड, सो बेसिकली जो राइट साइड है हार्ट की वो डील्स करती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को. ये वाली जो राइट पोर्शन है हार्ट का ये ओवरऑल जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव करता है एंड देन पंप करता है. एंड जो लेफ्ट साइड है हार्ट की वो डील्स करती है विद ऑक्सीजनेटेड ब्लड. तो ये दोनों मेन कॉन्सेप्ट्स हैं, मेन पॉइंट्स हैं फॉर एमसीक्यूज. नॉर्मली यहाँ से यही एमसीक्यूज डिजाइन होता है कि विच पार्ट ऑफ हार्ट इज स्पेसिफिक for oxygenated blood, either left side, right side, or both. So then the right option is left side. And then if we consider parts of circulatory system, तो circulatory system के जो दो main parts हैं जिसमें first one है pulmonary circulation and second one है systematic circulation. Pulmonary as name indicated जो lungs की तरफ blood की movement है और वहां से again वापस आ जाना after oxygenation. So that is pulmonary circulation. And second one is systematic. सिस्टमेटिक वर्ड इज बेसिकली स्पेसिफिक फॉर बॉडी. सो ओवरऑल बॉडी के जो डिफरेंट पार्ट्स में ब्लड की मूवमेंट है, सर्कुलेशन है, दैट इज सिस्टमेटिक सर्कुलेशन. एंड देन दिस इज फ्लो शीट डायग्राम ऑफ दिस टाइप ऑफ सर्कुलेशन. दिस वन इज pulmonary circulation and remaining all of this is systematic circulation. And next is another diagram of systematic and pulmonary circulation. Then cardiac cycle. Cardiac cycle is one of the most important aspect of circulatory system. Means heart का जो है वो पंप करना, contract and relax करना in a cyclic way, basically cardiac cycle. इसके लिए वो फेज जिसमें हार्ट के चार जो हम डिफरेंट बात करते हैं उसके पोर्शंस के लास्ट लेक्चर में हमने हार्ट का जो अनाटमी बेसिकली डिस्कस किया था सर्कुलेटरी सिस्टम पार्ट 1. उस वीडियो में यू कैन इजीली view four different parts of human heart, two aorta as well as two ventricles. So basically उनकी contraction is called systole and उनकी relaxation is called diastole. But there is one important MCQs regarding cardiac cycle is that one heartbeat is equal to one cardiac cycle. जो normally हम अपनी heartbeat जो वो सुनते हैं with instrument that is sphygmomanometer and उससे जो इससे हम बीपी की मेजरमेंट करते हैं बेसिकली उसी के साथ स्टेथोस्कोप इज स्पेसिफिक फॉर हार्ट बीट आइडेंटिफिकेशन एंड ऑब्जर्वेशन. और नॉर्मली एक कार्डियक साइकिल जो ऑलमोस्ट 0.8 सेकेंड का होता है उसी के अकॉर्डिंग इतने सेकेंड की जो है वो हमारी एक हार्ट बीट होती है. तो यहाँ से एमसीक्यूज भी बन सकता है कि वन हार्ट बीट इज इक्वलेंट टू, तो दैट इज इक्वलेंट टू वन कार्डियक साइकिल विच इज अल्टीमेटली इक्वल टू 0.8 सेकेंड. सो इस तरीके से बेसिकली एमसीक्यूज डिजाइन होते हैं इनडायरेक्ट वे में.
एंड देन राइट एट्रियम, यहाँ पे जो सिस्टोल और डायस्टोल, दीज आर टू बेसिक टर्म्स, लेकिन यहाँ पे फर्स्ट सेकंड मेंशन है, तो बेसिकली जो राइट एट्रियम जब कॉन्ट्रैक्ट होता है, दिस इज फर्स्ट डायस्टोल। और यहाँ से जो इम्पोर्टेंट चीज है वो हाईलाइट करने वाली, वो ये है कि जब फर्स्ट डायस्टोल है तो इसके अंदर कॉन्ट्रैक्ट कौन सा पोर्शन हो रहा है, एंड सेकेंडली इस पोर्शन के अंदर जो है कौन से वॉल्व्स ओपन हो रहे हैं। तो बेसिकली यहाँ से दो तरह से एमसीक्यूज बन सकते हैं कि लाइक इन फर्स्ट डायस्टोल विच पार्ट ऑफ हार्ट कॉन्ट्रैक्ट, अदर राइट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल। सो बेसिकली राइट ऑप्शन इज राइट एट्रियम। सिमिलरली हार्ट वॉल्व्स लाइक, ये भी एमसीक्यूज इस तरीके से भी बन सकता है कि लाइक ट्राइकस्पिड वॉल्व ओपन्स इन विच टाइप ऑफ कंट्रैक्शन। सो राइट एट्रियम कंट्रैक्शन है, ये लेफ्ट एट्रियम कंट्रैक्शन है, मींस इस तरीके से भी एमसीक्यूज डिजाइन हो सकता है। सेकेंडली वो कौन सा सिस्टोल है या डायस्टोल है उसका नंबर। सो बेसिकली इन तीनों इवेंट्स को जो है वो कंफ्यूज नहीं करना, बल्कि उसको इसी तरीके से वन बाय वन, इसमें बाइकस्पिड है, इसमें ट्राइकस्पिड क्लोज हो रहे हैं, इसमें बाइकस्पिड जो है वो क्लोज हो रहे हैं, इसको जो है वो क्लियर डिस्टिंग्विशन होनी चाहिए। सो देन इज, दिस इज अ डायग्राम ऑफ कार्डियक साइकिल के ओवरऑल किस तरीके से उनकी ओपनिंग एंड क्लोजिंग से जो है वो डायस्टोल एज वेल एज सिस्टोल की जो है वो ओवरऑल प्रोडक्शन हुई। एंड देन यहाँ से जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बनते हैं एट्रियल सिस्टोल कि इसका ड्यूरेशन क्या है बेसिकली, तो ये लास्ट होता है फॉर 0.1 सेकेंड। देन इसमें ओवरऑल कितना ब्लड जो है वो बेसिकली ईच वेंट्रिकल्स को पास ऑन होता है वो 25 मिलीलीटर, और एंड डायस्टोल वॉल्यूम जो है वो ऑलमोस्ट इतना होता है। देन वेंट्रिकुलर सिस्टोल बेसिकली इसका ड्यूरेशन जो कि 0.3 सेकेंड है, एंड देन इसमें 0.05 सेकेंड ड्यूरेशन है जब दोनों के दोनों सेमिलुनर एज वेल एज एवी वॉल्स जो है वो क्लोज होते हैं। एंड देन इसमें जो है वो ब्लड की ओवरऑल प्रेजेंस, एंड देन टाइप्स ऑफ सर्कुलेशन ऑफ ब्लड। अभी हमने दो पे फोकस किया, एक था पल्मोनरी सर्कुलेशन एंड सेकंड वन था सिस्टमेटिक सर्कुलेशन। तो बेसिकली जो हार्ट की सर्कुलेशन है, ओवरऑल ब्लड की सर्कुलेशन है, अगर हम बात करें पल्मोनरी सर्कुलेशन की, तो इसमें जो मेन डिफरेंस है वो है पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वेन। नॉर्मली सारी की सारी बॉडी की एक्सेप्ट पल्मोनरी वेन, जितनी भी वेन्स है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाती हैं, लेकिन जस्ट जो पल्मोनरी वेन है यानी हार्ट की वो वेन जो कि लंग्स की तरफ ब्लड लेके जाती है, नॉर्मली बॉडी की जितनी भी आर्टरीज और वेन्स हैं उनसे ऑपोजिट फंक्शन है पल्मोनरी आर्टरी और वेन का, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, बिकॉज नॉर्मली यही एमसीक्यूज आता है कि ऑल आर्टरीज कैरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड अवे फ्रॉम द हार्ट एक्सेप्ट, तो वो है पल्मोनरी आर्टरी। जस्ट जो पल्मोनरी आर्टरी या पल्मोनरी वेन है ये नॉर्मली ऑपोजिट फंक्शन करते हैं रिमेनिंग ऑल आर्टरीज एंड वेन्स ऑफ लिविंग बॉडी। एंड देन नेक्स्ट वन इज pulmonary circulation of the body। अब जो रिमेनिंग टाइप है वो है कोरोनरी सर्कुलेशन। हमने सिस्टमेटिक सर्कुलेशन पढ़ी जो पूरी की पूरी बॉडी की सर्कुलेशन है, पल्मोनरी सर्कुलेशन जिसमें सिर्फ लंग्स की तरफ ब्लड की सर्कुलेशन है, लेकिन वो सर्कुलेशन ऑफ ब्लड दैट इज विद इन द हार्ट इज कॉल्ड कोरोनरी सर्कुलेशन। सो नॉर्मली यही एमसीक्यूज यहाँ से आता है जिसको जो है वो मोस्टली स्टूडेंट स्किप कर देते हैं कि अगर ये आए कि हाउ मेनी टाइप्स ऑफ सर्कुलेशन एग्जिस्ट विद रिस्पेक्ट टू हार्ट और ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, तो वो हैं ये तीन टाइप्स। तो नॉर्मली स्टूडेंट्स जो है वो जस्ट पल्मोनरी और सिस्टमेटिक सर्कुलेशन से अवेयर होते हैं, लेकिन कोरोनरी सर्कुलेशन भी है वो सर्कुलेशन जो उस हार्ट के अंदर हो रही है, उसमें भी तो ब्लड मूव कर रहा है ना, फ्रॉम एट्रियम टू वेंट्रिकल्स एज वेल एज वेंट्रिकल टू एट्रियम। सो दिस टाइप ऑफ सर्कुलेशन इज कॉल्ड कोरोनरी सर्कुलेशन। वैसे भी हार्ट के अपने सेल्स और टिश्यूज जो हैं उनको भी ऑक्सीजन चाहिए एज वेल एज न्यूट्रिएंट्स चाहिए जो कि ब्लड सप्लाई के थ्रू ही अवेलेबल होंगे। सो दिस इज बेसिकली कोरोनरी सर्कुलेशन। एंड देन हार्ट कंडक्शन सिस्टम, जस्ट लाइक नर्व इम्पल्स जो कि ट्रेवल होती है फ्रॉम ब्रेन टू ऑल ओवर पार्ट्स ऑफ द बॉडी, सिमिलरली हार्ट के अंदर भी एक कंडक्शन सिस्टम है, and this electrical impulse that basically pass on through the heart
is responsible for heart contraction and relaxation as well as heartbeat. सो इसी बेस पे जो है जो मेन पार्ट आ जाते हैं रेलिवेंट टू कंडक्शन सिस्टम हार्ट के अंदर, वो है साइनोएट्रियल नोड, एसए नोड, एवी नोड, बंडल ऑफ हीस एंड पर्किंजी फाइबर। और इनसे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स हैं वो यहाँ पे मेंशन है कि बेसिकली ये राइट एट्रियम की वॉल के अंदर होता है, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा एमसीक्यूज आते हैं। नेचुरल पेस मेकर कौन सा है, दैट इज ऑल्सो एसए नोड। एंड देन ये जनरेट क्या करता है, इम्पल्स। सो इम्पल्स बेसिकली जनरेट, अगर ये एमसीक्यूज आए कि विच पार्ट ऑफ हार्ट जनरेट इम्पल्स, अगर ऑप्शंस में ऐसे नोड है, वी नोड है, बंडल ऑफ हीस, पर्किंजी फाइबर, सो देन द राइट आंसर इज एस इन नोड। सिमिलरली एवी नोड, that is between atria और ventricles, so that why it is called AV node। और इसमें क्या होता है, एट्रिया जो बेसिकली वो कंट्रैक्ट होते हैं और इम्पल्स पास ऑन होती है अगर नेक्स्ट पार्ट में, दैट इज बंडल ऑफ हीस। अब इन सब की जो इम्पल्स का पास ऑन है उसका भी कोई खास ड्यूरेशन है सेकंड्स में, तो बेसिकली उनसे भी एमसीक्यूज आते हैं। यू कैन आल्सो स्टडी इन डिटेल दिस टॉपिक फ्रॉम गाइटन फिजियोलॉजी बुक, because competitive exams as well as subject specialist test, either it is SST or PPSC or FPSC, नॉर्मली इन फील्ड से और डायमेंशन से जो है वो एमसीक्यूज आ जाते हैं। सिमिलरली जो पर्किंजी फाइबर है किस पार्ट में होते हैं हार्ट के, वो है वेंट्रिकल्स में, और जो कि उसको रिस्पॉन्सिबल है बेसिकली उनकी थिक वॉल और उनकी जो है वो कंट्रैक्ट। ये डायग्राम जो है वो बेसिकली इसी हार्ट की जो कंडक्शन है फ्रॉम एस एन नोड टू एवी नोड, बंडल ऑफ हीस एज वेल एज पर्किंजी फाइबर, इसकी एक ओवरऑल पिक्टोरल डायग्राम है। एंड द नेक्स्ट वन इज कंडक्शन फ्रॉम एस ए नोड। तो ओवरऑल इसका रेट कितना है, 70 to 80। इसमें से जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं एमसीक्यूज के लिए वो नॉर्मली इसके अंदर हाईलाइटेड हैं। एंड देन ब्लड प्रेशर, दिस इज बेसिकली अ फोर्स ऑफ ब्लड ऑन द वॉल ऑफ आर्टरीज, यानी आर्टरीज के ऊपर जो ब्लड का प्रेशर होता है दैट इज बेसिकली नॉन एज ब्लड प्रेशर। तो यहाँ से ये एमसीक्यूज भी आ सकता है कि द फोर्स ऑफ ब्लड ऑन द वॉल ऑफ डैश इज नोन एज ब्लड प्रेशर। सो वो आर्टरीज हैं, वेन्स हैं, कैपिलरीज हैं, या फिर कोई ऐसे नोड हो सकता है, तो राइट आंसर इज आर्टरीज। एंड देन ब्लड प्रेशर से रेलिवेंट भी दो कॉमन टर्म्स हैं, सिस्टोल एंड डायस्टोल। सो बेसिकली एक आइडियल और नॉर्मल जो बीपी है वो है 120/80 मिलीमीटर मर्क्यूरी। और इसको जो मेजर करते हैं बीपी के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है दैट इज स्फिग्मोमेनोमीटर। इसका भी एमसीक्यूज आया हुआ है पास्ट पेपर्स में। एंड सिमिलरली यहाँ से जो दो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, फर्स्ट वन इज हाइपरटेंशन। हाइपर मीन हाई, सो हाई ब्लड प्रेशर जो कि अराउंड 140 to 90 की रेंज में होता है, और वो बेसिकली कंसीडर होता है हाइपरटेंशन। और हाइपोटेंशन दैट इज लो ब्लड प्रेशर अराउंड 90 to 60, और इनकी कुछ सिम्टम्स यहाँ पे मेंशन है। एंड देन नेक्स्ट वन इज रेगुलेशन ऑफ कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम, यानी हार्ट को बेसिकली कंट्रोल कौन कर रहा है, तो ओवरऑल तो ब्रेन कंट्रोल कर रहा है, लेकिन ब्रेन का भी वो पार्ट दैट इज कॉल्ड मेडुला ऑब्लोंगेटा। सो इसके सिग्नल से बेसिकली हार्ट की जो है वो कंट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन हो रही है। और इसी केस में जो दो डिफरेंट नर्व्स हैं, सिंथेटिक नर्व्स और पैरासिम्पैथिक नर्व्स, ये रिलेटेड है विद नर्वस सिस्टम एज वेल। उसमें बेसिकली ये दो चीजें हैं कि सिंथेटिक वो है जो कि बेसिकली कंस्ट्रिक्ट करता है, और एक इमरजेंसी कंडीशन को जो है वो अराइज करता है बेसिकली, जिसमें ब्लड वेसल्स जो हैं वो कंस्ट्रिक्ट हो रही हैं, ब्लड प्रेशर जो है वो हाई हो रहा है। एंड देन इसका जो रिवर्स है वो है पैरासिम्पैथिक, जिसमें नॉर्मली डायलेट करती हैं ब्लड वेसल्स, और ओवरऑल जो ब्लड प्रेशर है बीपी है वो लो हो जाता है। इसी से रिलेटेड जो एक इम्पोर्टेंट हार्मोन है वो है एपिनेफ्रिन एंड एड्रेनालिन। इससे रिलेटेड भी जो एमसीक्यूज पास पेपर में आया हुआ है वो इसी तरीके से आता है, like the hormone which is responsible for high and low blood pressure, so that is basically epinephrine। इसकी जो है वो क्वांटिटी ये डिटरमाइन करती है कि ओवरऑल जो है वो बीपी वो किस रेंज में देगा। सिमिलरली एडन-सटॉक सिंड्रोम, this is the most common disease relevant to this heart contraction और heart rhythmicity, यानी जो हमने हार्ट की ओवरऑल इम्पल्स की कंडक्शन पढ़ी है। सो नॉर्मली ऐसे नोट से जो है वो इम्पल्स जनरेट होती है, लेकिन सपोज टू सम एक्सटेंट अगर ऐसे नोट अपना फंक्शन प्रॉपर नहीं करती तो देन सेकंड वन जो ईवी नोड है वो उसका कंट्रोल ले लेती है। लेकिन रेयर केसेस में जब ईवी नोड पे भी ये कैपेसिटी नहीं होती
कि वो नर्व इम्पल्स को जनरेट कर सके। तो इस केस में क्या होता है कि नो, जाहिर सी बात है हार्ट जो है वो कंट्रैक्ट नहीं करेगा, हार्ट बीट नहीं करेगा, और हार्ट जो है वो ब्लड को पंप नहीं करेगा, और एज अ रिजल्ट जब ब्लड पंप नहीं होता तो ब्रेन को जो है वो हार्ट की सप्लाई जो है वो पूरी तरीके से नॉर्मली नहीं मिलती, और इसके रिजल्ट में पर्सन जो है वो फेंट हो जाता है। तो इस कंडीशन को ओवरऑल कहते हैं एडम्स टॉक सिंड्रोम। और ये सिंड्रोम जो है नॉर्मली 10 to 20 सेकेंड्स तक मोस्टली होता है, while it can also vary. सिमिलरली हार्ट की जो है वो बेटर आउटपुट के लिए एक्सरसाइज, दिस इज एसेंशियल वन। एंड देन हार्ट साउंड से भी जो है वो एमसीक्यूज आए हुए हैं पहले पास पेपर्स में कि नॉर्मली 4 हार्ट साउंड्स हैं, 3 नॉर्मल है और 2 जो है वो इजीली हेयर किए जा सकते हैं विद स्टेथोस्कोप। अब जो 4 साउंड्स हैं वो नॉर्मली जस्ट यंग वन में होते हैं, चाइल्ड्स में होते हैं, और बट इज अब नॉर्मल इन अडल्ट। सो नॉर्मली अगर ये एमसीक्यूज बने कि हाउ मेनी टाइप्स ऑफ हार्ट साउंड्स आर फाउंड इन यंग चाइल्ड, सो दैट इज 4। एंड देन ये जो हार्ट साउंड है मोस्ट कॉमन लब्ड अप साउंड, फर्स्ट जो हमने कहा फर्स्ट और सेकंड जो हार्ट साउंड है ये इजीली हेयर किए जा सकते हैं, सुने जा सकते हैं। तो बेसिकली जो फर्स्ट हार्ट का साउंड है ये तब होता है जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और ट्राइकुस्पिड एंड बाइकुस्पिड वाल्व जो हैं वो बेसिकली शट होते हैं, क्लोज होते हैं। तो इस कंडीशन में जो है वो लब डाउन साउंड जो है वो प्रोड्यूस होता है। इसके अलावा जब एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और वॉल्स जो है वो बेसिकली इसमें जो सेमी ल्यूनरी वॉल्स हैं जिसमें पल्मोनरी और एयोर्टिक के 2 वॉल्स आते हैं, जब ये क्लोज होते हैं तब जो है वो डब की साउंड प्रोड्यूस होती है। तो ये इन दोनों के ये दो दो इवेंट्स हैं और दोनों से किसी भी डायमेंशन में जो है वो एमसीक्यूज बन सकता है। देन थर्ड हार्ट साउंड जो कि बेसिकली तब प्रोड्यूस्ड होता है जब डायस्टोल होता है, वो दोनों के दोनों फर्स्ट एंड सेकंड जो है वो सिस्टोलिक कंडीशन में, और दिस वन इज स्पेसिफिक फॉर डायस्टोल। एंड देन जो फोर्थ साउंड है बेसिकली वो जस्ट जो है वो यंग वंस में और चाइल्ड्स में जो है वो ऑडिबल है। And then there are some important MCQs relevant to heart conduction mechanisms. So first one is bundle of His is a network of. So this is basically muscle fibers हैं जो कि ventricles की wall में exist करते हैं। And then which of the blood vessels supply to the liver? So liver को जो vessel supply करती है that is hepatic artery। एंड देन व्हाट इज योर मोस्ट एक्टिव मसल, सो दैट इज हार्ट। अगर नॉर्मली एक्टिव मसल है या एक्टिव ऑर्गन है तो सबसे ज्यादा वो रिलेटेड है हार्ट से, क्योंकि हार्ट जो है ओवरऑल लाइफ में एक पर्सन के कितने जो है वो लीटर्स में ब्लड को पंप करता है, कितनी बार बीट करता है, ये सारी की सारी जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं ये आपको मिलर एंड हार्ली की बुक से भी मिल जाएंगे। इसके अलावा फ्रॉम एनी अदर सोर्स you can get these basic facts and figures. And the next one is which of these has slowest conduction velocity? तो इन सब की भी स्पेसिफिक जो है वो फिगर्स हैं कि इसके अंदर कितनी वेलोसिटी है और कितने ड्यूरेशन के लिए है। सो बेसिकली सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट और हाईएस्ट जो है वो एसए नोड में होती है एंड एवी नोड में, क्योंकि पॉज आता है तो यहाँ पे जो है वो स्लो है। सिमिलरली हार्ट ऑफ हार्ट इज कॉल्ड एसए नोड क्योंकि ये पेस मेकर का काम करता है, नेचुरली इम्पल्स को जो है वो जनरेट करता है विद इन द हार्ट, सो दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड हार्ट ऑफ हार्ट। एंड देन नॉर्मली कार्डिक साइकिल जो है वो 0.8 सेकेंड का होता है। दैट्स ऑल, होप यू कैन गेट basic idea about heart circulatory system mechanism. So wish you good luck for your preparations.